बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी अगर ना रुक रही हो तो ये टोटका आजमाएं। मिक्स करके पी लें, इतना गर्म हो जितना पिया जा सके। 3 दिन पीना है, इंशाअल्लाह खांसी का नाम निशान भी नहीं रहेगा। तो ये टोटका लाजिम अपनाएं। सेब की छिलकों को 1.5 कप पानी में पकाएं। इतना पकाएं कि पीछे आधा कप रह जाए, तो फिर इसमें 1 कप शहद मिक्स करके पी लें। इतना गर्म हो जितना पिया जा सके। 3 दिन पीना है, अल्लाह सुब्हान व तआला शफा देंगे।